तिरुपति से हैदराबाद के लिए रवाना हुआ इंडिगो का एक हवाई जहाज कल रात हैदराबाद के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर लैंडिंग के दौरान दुर्घटनाग्रस्त होते होते बच गया और एक बड़ी घटना टल गई। बताया जा रहा है कि कल रात 10 बजे इंडिगो का हवाई जहाज तिरुपति से हैदराबाद के लिए रवाना हुआ था। हैदराबाद में लैंडिंग के समय अचानक हवाई जहाज का टायर फट गया और हवाई जहाज में आग लग गई। हवाई जहाज में वाईएसआरसीपी के विधायक रोजा के अलावा लगभग 72 यात्री सवार थे। हवाई जहाज में सवार विधायक रोजा ने कहा है कि हवाई जहाज की लैंडिंग के समय अचानक टायर फटा और हवाई जहाज को आग लगी। यात्रियों की समझ में नहीं आ रहा था कि वे क्या करें। इस स्थिति में उनको क्या करना चाहिए। हवाई जहाज का दरवाजा भी नहीं खोला गया। कारणों का पता लगाने को लेकर यात्री और हवाई जहाज के कर्मियों के बीच बहस भी हुई। विधायक रोजा ने आगे कहा है कि हवाई जहाज के लैंडिंग के समय धमाके की आवाज़ आई थी। उन्हें लगा कि हवाई जहाज में विस्फोट हुआ, लेकिन भगवान वेंकटेश्वर स्वामी की कृपा से एक बड़ी दुर्घटना होने से टल गई। मंदिर नगरी तिरुपति से लगभग 72 लोगों को लेकर रवाना हुआ इंडिगो का विमान उस समय दुर्घटनाग्रस्त होते बच गया जब शाम में वे हवाई अड्डे पर लैंडिंग के दौरान उसका एक टायर फट गया था। एयरलाइंस ने बताया कि एक नवजात सहित सभी 72 यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। हवाई अड्डे सूत्रों ने बताया कि विमान के हवाई पट्टी पर उतरने के बाद कुछ उड़ानों को सीमावर्ती हवाई अड्डों की ओर मोड़ दिया गया, जिसकी वजह से राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के अधिकारियों को परिचालन रोकना पड़ा। ల్యాండ్ అవుతుంది. ల్యాండ్ అయిన నెక్స్ట్ మినిట్ టైర్ బ్లాస్ట్ అయిపోయాయి, ఫైర్ వచ్చేసింది. సో రన్వే చాలా లాంగ్ ఉంది. ఎక్కడైతే స్టార్టింగ్ పాయింట్ ఉందో అక్కడే బ్లాస్ట్ అవటం వల్ల అక్కడ ఆగిపోయింది. हैदराबाद से जियाउद्दीन की रिपोर्ट।